रात की गहराई में, जहां सब अपने नींदों में, सपनों में खो चुके हैं, वहीं आप सबका साथी साउंड ऑफ सोल में आपका स्वागत करता है। ये उन लोगों की आवाज है जहां आम आदमी नहीं सुन सकता। साउंड ऑफ सोल, ये उनकी बातें हैं जिन्हें हम नहीं देख सकते या देखना नहीं चाहते, लेकिन हाँ, कुछ ऐसे लोग हैं जो महसूस कर सकते हैं। आत्मा, भूत, प्रेत, पिशाच, सैटन, ये वो नहीं है जिसे हम फिल्मों में या किताबों में देखते हैं। बहरहाल हमेशा से ये सवाल आया है कि अगर ये हैं तो कैसे। देखा जाए तो अनुभव के हिसाब से, अगर बताया जाए महसूस करने के हिसाब से, तो इनका वजूद है। जिस तरह से आप हवा को देख नहीं सकते, उसे बांध नहीं कर सकते, उसे अपने आप में समा जरूर सकते हैं, वो आपकी जिंदगी और मौत दोनों ही तय करती है। याद रखिए, वो एक हवा है जिसे आप देख नहीं सकते। धड़कनें उसी से चलती हैं। तो इसका मतलब ये नहीं कि हवा का वजूद नहीं। बहरहाल जो अच्छाई को संतुलित करता है उसे हम बुराई कहते हैं। लेकिन अगर बुराई ना हो तो अच्छाई की कीमत नहीं समझी जाती। उसी तरह अगर इनका वजूद ना हो तो भगवान की कीमत नहीं मानी जाती। ये है तो ही भगवान का वजूद है। बहरहाल साउंड ऑफ सोल में हम उन लोगों की आवाज सुनेंगे, उनकी आप बीती सुनेंगे जो आपको सोचने पे मजबूर कर देगी कि इन लोगों का वजूद आपके सामने पेश करेंगे। देखते हैं कि आप इसको माने या ना माने, ये आप पर है। लेकिन हाँ, सबसे पहली बात कि ये हम जैसे ही आम लोग हैं, आम लोगों के बीच में घूमते हैं, आम लोगों के साथ रहते हैं, लेकिन जो इसे महसूस कर सकता है, जो इसे देख सकता है, जो इसे सह सकता है, वही इसे समझ भी सकता है। बहरहाल हम उन्हीं लोगों की आवाज को सुनने की कोशिश करेंगे हमारे नेक्स्ट एपिसोड में साउंड ऑफ सोल के लिए। तब तक मेरी बातों के लिए और मेरी आवाज को गहराई से सुनने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। याद रखिए, ये कुछ आप बीती है जिसे मैं चाहता हूं कि आप ध्यान से सुने, क्योंकि ये वो बातें हैं जो आज तक किसी से भी शेयर की नहीं गई, ना ही कहीं किसी को बताया गया है। बहरहाल मिलते हैं अपने नेक्स्ट एपिसोड में। थैंक यू।